हाय, वेलकम टू मेघनाज फूड मैजिक। आज हम बना रहे हैं आलू टिक्की। मैंने यहाँ पे उबले हुए आलू लिए हैं जिसको मैंने मैश करके रखा है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ हरी मिर्च, मैं डाल रही हूँ एक गार्लिक, थोड़ा सा अदरक, और अब इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा आमचूर पाउडर। यहाँ पे आलू टिक्की डीप फ्राई नहीं करने वाली हूँ, तो मैंने यहाँ पे फ्लैट पैन लिया है। अगर आप डीप फ्राई करना चाहो तो वो भी कर सकते हो। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा धनिया, और आलू टिक्की को बाइंड करने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं ब्रेड क्रम्स, और अच्छे से मिक्स करते हैं। ये अच्छा सा थिक सा बन गया है, जैसे कि मुझे चाहिए। अभी इसकी बनाते हैं टिकिया। इसमें से हम एक पोर्शन लेंगे और इसको पहले राउंड करके फिर अच्छे से टिक्की का शेप देंगे। सी हाउ क्यूट। ऐसे ही मैं और भी तैयार कर देती हूँ। मेरे पास यहाँ पे बचे हुए ब्रेड क्रम्स है। मैं ये टिक्की को उठा के थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स में ऐसे ही घुमा रही हूँ, ताकि एक अच्छा सा ब्रेड क्रम्स का कोट आएगा और उससे बहुत अच्छा क्रिस्पीनेस आएगा। तो इसको ऐसे करके रखते हैं। मैं तेल डाल देती हूँ तवे पे, और इसको उठा के इसके ऊपर रखते जाएंगे। और मैं टिक्की के ऊपर भी थोड़ा सा तेल डाल देती हूँ। बस इसको पकने देते हैं 5 मिनट दोनों तरफ, फिर बिल्कुल तैयार। टिक्की को हम पलट देते हैं, दूसरी तरफ से पकने देते हैं, दूसरी तरफ भी 5 मिनट। टिक्की बनके बिल्कुल तैयार है। उसको हल्के हाथों से उठा के प्लेट में मैं शिफ्ट कर देती हूँ। तो आलू टिक्की की अच्छी सी प्लेटिंग करते हैं, और मैं टिक्की लेती हूँ एंड मैं इसके ऊपर धनिए की चटनी डालती हूँ। इसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी सेव, थोड़ा सा चाट मसाला, और इसके ऊपर मैं डालूंगी धनिया। तो लीजिए, तैयार है आपके लिए गर्मा गर्म आलू टिक्की। तो अगर आपको मेरी ये चटपटी चाट आलू टिक्की अच्छी लगी है तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ओनली ऑन मेघनाज फूड मैजिक।